चिकन फ्राई तैयार हो चुका हुआ है, बहुत ही लजीज नज़र आ रहा है। आप भी इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप कैसे हैं दोस्तों? आप देख रहे हैं अमेजिंग फूड यूट्यूब चैनल। आज हम आपके लिए जो रेसिपी लेके आए हैं वो है चिकन फ्राई। चिकन फ्राई करने के लिए हमने सबसे पहले 3 लेग पीस लिए हैं जो आप देख सकते हैं, और इनकी क्वांटिटी तकरीबन 300 ग्राम के करीब है। सबसे पहले इनको कट लगा लेंगे। कट आपने गहरे लगाने हैं ताकि इनमें मसाला अच्छी तरह रस जाए। हमारी लेग को कट लग चुके हुए हैं। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। 1 चम्मच नमक शामिल करेंगे, 1 चम्मच लाल मिर्च शामिल करेंगे, 1 चम्मच जीरा शामिल करेंगे, 1.5 चम्मच कॉर्नफ्लावर शामिल करेंगे, 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे, 1/2 चम्मच कुटी हुई हरी मिर्च शामिल करेंगे, 2 चम्मच बेसन शामिल करेंगे, 1 चम्मच गरम मसाला शामिल करेंगे, 1/2 चम्मच हल्दी शामिल करेंगे, 1/2 चम्मच गरम मसाला शामिल करेंगे, 2 चम्मच दही शामिल करेंगे, 2 चम्मच लेमन जूस शामिल करेंगे। हमारे तमाम मसाले डाले जा चुके हुए हैं। अब हम इनको मिक्स करेंगे। हमारा मसाला मिक्स हो चुका हुआ है। अब हम इसमें लेग पीस डालेंगे और इनको लगाएंगे। आपने अच्छी तरह मसाला लगाना है ताकि इसके जितने भी कट हैं उनमें मसाला चला जाए और वो अच्छी तरह उनको लग जाए। हमारे चिकन लेग को मसाला लग चुका हुआ है। अब हम इसको घंटे के लिए मैरिनेट कर देंगे। आप इसको ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं। मिलते हैं घंटे के बाद। घंटा हो चुका हुआ है। अब हम इसमें घी शामिल करेंगे। हमारे तीनों चिकन फ्राई लेग हो चुके हुए हैं। अब हम इसको डिश आउट करें। डियर फ्रेंड्स, हमारा चिकन फ्राई तैयार हो चुका हुआ है और बहुत ही ज़्यादा लजीज तैयार हुआ है। आप भी इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको हमारी हर वीडियो टाइम पे मिलती रहे। और अपना और अपने वालिदैन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।